मंकी मैन दिल्ली फैक्ट। मंकी मैन दिल्ली का एक रहस्यमय काल्पनिक दानव है। इसे 2001 में देखे जाने का दावा किया जाता था। दावों के अनुसार यह सिर्फ रात में निकलता था और लोगों पर हमला करता था। इसे देखने वाले लोगों का कहना था कि यह 4 फुट लंबा शरीर, बालों से ढके हुए, धातु से बने पंजे और हेलमेट, लाल चमकती आंखें और छाती पर 3 बटन थे। इस रहस्यमय दानव ने दिल्ली के बहुत से लोगों पर हमला किया, जिसमें कि 2 लोगों की जान भी चली गई थी, लेकिन इसे कभी पकड़ा नहीं गया और इसकी चर्चाएं भी रहस्यमय तरीके से बंद हो गईं। इसी के साथ दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।